लोग 731 तो अभी मैं ट्रेड करूँगा ट्रेड में। आई गॉट बैरियर। वो मेरे पास एक बैरियर आ गया है। बैरियर का रिवर्क आने वाला मैंने सुना। बैरियर घोस्ट है। कोई तो भैया ये बंदा बहुत अजीब है। तो चलो अब हम इसके साथ करेंगे। बैरियर भैया देना नहीं चाहता। आंट कर अच्छा ये कुछ शायद नहीं कर रही है। एफ क्या हुई? तो चलो अभी मैं रोल करता हूँ फ्रूट। प्लीज गिव मी गुड फ्रूट। Bro, it's not a joke, bro. I got the blizzard. Stored. कोई ट्रेड करो भाई। क्या है भाई ये ब्लिजर्ड मिल गया। किस्मत तेरे भाई की भाई। ब्लिजर्ड कहाँ गया? ब्लिजर्ड पेन एक्सेप्ट कर। Accept. Would you accept? भाई पर I having blizzard. कोई स्पिरिट दे रहा है? मुझे इसके साथ करनी है ट्रेड। मुझे इसके साथ करनी है। I got blizzard. जी यकीन नहीं हो रहा। ब्लिज़र्ड मिथिकल से बस एक नीचे। ब्लिज़र्ड व्हाट द हैक। मैं बता नहीं सकता अभी कितना खुश हूँ ब्लिज़र्ड लेके। मुझे चाहिए भाई स्पिरिट दे दें। मुझे चाहिए। रुक जाओ यार उसे गलत बोल रही है। नो भाई गलत ट्रेड है। तो भाई वो झूठी है भाई। रुको इसका मुझे इसके साथ करनी है। उठ जाओ यार। नेवर माइंड। मुझे करनी है ट्रेड। नॉन प्लीज हेल्प यू। ब्रो Buddha, I am having a weekend. F का
FI इसका ऐसा फर्स्ट जी का है give me a G-O-O-D का है good FURI good fruit भाई give me a good fruit अगर इसने दे दिया फर्स्ट ट्रेड रुको वाई का है यू हाँ और चलो अगर कोई ट्रेड करेगा मैं इसके साथ ट्रेड कर देता हूँ क्योंकि अब मेरे पास ब्लेजर्ड है पेन है स्पिरिट एक्सेप्ट और करो एक्सेप्ट नाउ ठीक है इसमें एनी गुड तो मैं इसे बैरियर दूंगा क्योंकि बैरियर का रिवर्क आ रहा है इस वजह से ओ बैरियर का रिवर्क आ रहा है भाई मैंने कुछ स्कैम नहीं किया मेरे लिए W ट्रेड है अभी कोई आ ही नहीं रहा ओ यार मेरे पास अच्छी ट्रेड है पर कोई अभी आ नहीं रहा तो पर मैं आई हैविंग बुड्ढा ना मतलब बुड्ढा नहीं मेरे पास ब्लेजर था यार रोल कर मेरी किस्मत तो ज़्यादा ही अच्छी है चल रही ओ मतलब इसके पास अच्छी ट्रेड है इसके पास अच्छी रुक जाओ बाइकन और एम का एफ जल्दी करो ब्लेजर्ड P for spirit which is W तो इन्हें समझ नहीं आ रही अभी मैं अच्छी ऑफर कर रहा इन्हें नहीं पता चलो मैं अपने ब्लेजर्ड को देखता हूँ क्योंकि मैंने स्टोर कर दिया था कि ब्लेजर्ड तो चलो मैं बैठ जाता हूँ ये खुलता ही मैं इसे ब्लेजर तो ऑफर कर रहा हूँ
और ये यार ये इतने गंदे ऑफर क्यों कर एस पी आइकन आई टी स्पिरिट मैं कर रहा हूँ बैरी मेरे फ्रेंड को बहुत गंदी तरह था बहुत। ये न्यू आया है, ये न्यू आया है। जैसे मैं इसको दूसरे साथ कर सकता हूँ। न्यू आया ये कैसे? आ जाओ आ जाओ। आओ क्यों नहीं रहा भाई? एफ का एफ आर जी का गिव मी अ गुड एफ यू आर आई गिव मी अ फ्रूट डग्स इसका एस पी कहाँ जा रहे दर्श? नवराज क्या हुआ? चलो फिर हम भी ट्रांसफॉर्म हो जाता। ओवरहीट ऑन और मारो कौन? चलो मारो। ओ ये दोस्त ने मुझे मार दिया। आजा ट्रेड कर दर्श स्पिरिट है स्पिरिट don't have any spirit ले भी नहीं रहा लाइट हट इतनी गंदी ट्रेड है। चलो वही अच्छा बंदा मिलता है। एक्सेप्ट यार भाई प्लीज कर दे। प्लीज भाई प्लीज मुझे दे दे। मैं शैडो लिखूं SHADO शैडो।
बैठ जाओ। चलो मैं बैठ जाता हूँ ट्रेड में। देखता हूँ मैं कौन से फ्रूट स्टॉक में। आउट ऑफ स्टॉक है बुधा आउट ऑफ मिट्टी था। चलो पर मेरी आजकल किस्मत बहुत अच्छी है जो मुझे मिल गया। तो मैं बचाता हूँ। आजा डीमन गोट। मैंने ब्लेजर और पेन रखा है। हाँ चलो मैं भी शिफ्ट हो जाता हूँ। Demon God, trade. Demon God, Hunter. I'm having a good fruit hunter. But do you have good fruit? Oh. Accept पे क्लिक कीजिए। थट चलो तो हम वीडियो एंड करते हैं। तो मुझे अभी ब्लेजर मिला है तो फिर बाय बाय।